हेलो फ्रेंड्स, मु रोजी मो चैनल को स्वागत करुच्ची रोजीस ब्लॉग को। तो मु आज देखिए एसी को केमती काढ़े। एक्चुअली एसी को जदि आप मझे मझे सफा न करेंगे एसी बहुत खराब हबार संभावना अच्छी। तो एसी को मझे मझे सफा करेंगे जोटा कि बहुत सिंपल। मुझे आपको देखी मुझे एसी को सफा करुच्ची। तो एसी को मझे मझे सफा कले एसी रे थिबा ठंडा पवनटा भलारे आसीबो। तो चलन देखा केमती कढ़ा सफा करा। एबे देखो तो केमती एसी को आम काढ़ुचु। एबे एसी कवर कढ़ाई आपण से आउ कौन हाथ मारे केवल से जाली को काढ़ी ताको सफा करी भल भाव। चलन देखा केमती सफा होची। एसबूर कम सर्विस वाला ही सब करेंगे, एते आपण हाथ लगेबेनी। फास्ट आम खोलिबा। এটা बहुत पतला पर्दा अच्छी लगे सफा करेंगे। से आसुन देखो तादर के मली बाहर सफा बेसी है। टू 2 मास को 2 मास ताको सफा करेंगे, ना ए मली जमी जीव। तो ताको भल भाव सफा करने। आम भी सफा कर दीजिए। एबे देखो केते क्लीन देखा। तो तादे टिके सैनिटाइजर मारिक ताको टिके पोछि नबो। सैनिटाइजर देखे बहुत पूरा सफाई हो। भल धला कपड़ा ही तक पोछे। तो ये एटा क्लीन है तो ये ताको लगे पारे। आमर ये जाली दीटा पूरा पूरी
सफा हो। तो ये कभरटा को भल सफा करदे। कभर भी मली थाए ना, तो ताकू भल सफा कर दे नहीं जा लगेबा। Hey! नहीं आम सेट करदे एमती तो जेन खोला सेम सेट हो गला। तो ऊपर टिके जस्ट मैला चुतक लगी टिके टिके पोछि देबे। भितर ताको जमा भी हाथ लगे से सर्विस वाला काम। तो ये आमर एसी रेडी है सब लगे देबा। बहुत रिक्स है करंट पेंट मार तो तेणुक स्विच अफ तार काढ़ी से अनुसार आपको सफा करेंगे। तो ये आम लगेबा कभरटा। तो जमती गाड़ी थे ऊपर प्रेस करके तल को प्रेस करके लगेदेवे। तो आम भी सेमती लगे दीचु। तो ये सी रेडी होगा लगेगा। तो मोर ये वीडियोटी जब आपको भल लगे तो प्लीज़ मो चैनल को सब्सक्राइब करने को भूलिए। तो साइड रे बेल आइकन को प्रेस करने जहाँफल मो वीडियो अपलोड होला मात्रे आपको नोटिफिकेशन चल। तो मुझे रोची।